क्या हुआ परी को? तुम्हारी बेटी बहुत देर से जिद कर रही है, पूछ लो खुद ही। बेटा क्या हुआ आपको? पापा मुझे डॉग चाहिए। क्या? बिल्कुल नहीं, इस घर में डॉग कभी नहीं आएगा। ठीक है फिर। अच्छा ठीक है, अब ऐसे मुंह फुला के मत बैठो। आओ चलो डॉग ढूंढ के आते हैं। अच्छा पापा। चलो बेटा, वो रहा, उसे ले चले अपने घर पे। ये तो कालू है, शर्मा जी का डॉग। अरे बेटा अच्छा तो है, इसको बेल्ट बांधते हैं और अपने घर ले चलते हैं। हमें क्या करना, किसी का भी डॉग हो। मुझे तो प्यारा सा क्यूट सा डॉग चाहिए। भैया ये तो बहुत महंगा है। हाँ तो क्यूट भी तो है। परी। हाँ पापा। अरे वाह डॉग। दिया है डॉग। हाँ दे आया, मैंने पहले ही बोला था ना डॉग नहीं पालते हैं, काट वाट लेगा। सॉरी पापा, आज के बाद कोई जिद नहीं करूँगी। क्या हुआ परी को? तुम्हारी बेटी बहुत देर से जिद कर रही है, पूछ लो खुद ही। बेटा